औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। आज 19 जून 2021 है। मैं हूं मुश्ताक अहमद, टीचर यूपीएस टंगवारी लोन हरे से। आज की जो क्लास है यह 8th सब्जेक्ट है जनरल साइंस, और आज का जो टॉपिक हमारा है साउंड प्रोड्यूस्ड बाय ए वाइब्रेटिंग बॉडी। क्योंकि कल हमने साउंड के बारे में पढ़ा था, उसका इंट्रोडक्शन पढ़ा था, और उसमें हमने कुछ क्वेश्चन पूछे थे। साउंड कैसे निकलती है, ये कैसे एक जगह से दूसरी जगह जाती है, कोई साउंड ऊंची क्यों होती है, कोई साउंड ये क्या कहते हैं उसका उसके उसका मैग्नीट्यूड कम क्यों होता है। तो ये क्वेश्चन कुछ हमने वहाँ पे हमारे जहन में आए थे। तो आज सबसे पहले हम पढ़ेंगे कि साउंड कैसे प्रोड्यूस हो जाती है। तो क्वेश्चन क्लियर है, हेडिंग से ही पता चलता है कि वही ऑब्जेक्ट साउंड प्रोड्यूस करते हैं जिनमें वाइब्रेशन हो जाती है। साउंड प्रोड्यूस बाय वाइब्रेटिंग बॉडी, जब कोई बॉडी वाइब्रेट करती है तभी साउंड निकलती है। तो इसको समझने के लिए हमने कुछ एग्जांपल्स यहाँ पे लिए हैं। सबसे पहली एग्जांपल मैंने ली है कि हमारे स्कूल के अंदर, आप लोगों के स्कूल के अंदर एक स्कूल बेल होती है। जब हम उसको इस्तेमाल नहीं करेंगे, उसको हमने इस्तेमाल नहीं किया है, वो बेकार पड़ी है। जब वो बेकार पड़ी है, उसको हमने अभी इस्तेमाल नहीं किया है, तो हमें उसके साथ हाथ लगाना है, उसको टच करना है। जब हम उसको उसको टच करेंगे, उसको हाथ लगाएं, तो हमें क्या फील होगा वहाँ पे, वो हमें खुद पता चलेगा। उसके बाद हम उसको बजाएंगे, उसके बाद हम बेल को बजाएंगे। जो ही बेल बजेगी, एक साइड में बेल बजती है, बजते बजते हमें उसके साथ टच करना है। जब बेल बजती है, बजते वक्त जब उसको हम टच करेंगे, तो उस वक्त क्या फील होगा। जब बेल नहीं बज रही थी, उस वक्त हमने टच किया तो कैसा फील हुआ। जब बेल बज रही है, बजते वक्त जब हमने उसके साथ अपना हाथ लगाया, उसको टच किया, तो क्या फील हुआ। हमने जब बेल को टच किया, जब बेल साउंड प्रोड्यूस कर रही थी, जब बेल बज रही थी, उस वक्त हमें मालूम हुआ कि इस बेल में कुछ थरथराहट सी हो रही है, कुछ वाइब्रेशंस प्रोड्यूस हो रही हैं, और उन वाइब्रेशंस की वजह से इस साउंड निकलती है। जितनी उसमें वाइब्रेशंस, वो थरथराहट ज़्यादा होगी, उतनी साउंड ज़्यादा होगी। और जितनी वो थरथराहट, वो वाइब्रेशन कम हो जाती है, उतनी साउंड भी आहिस्ता आहिस्ता कम हो जाती है। और जब वो वाइब्रेशंस ख़त्म हो जाती हैं, तो साउंड भी ख़त्म हो जाती है। तो यहाँ से हमें ये पता चला कि जब कोई ऑब्जेक्ट वाइब्रेट करता है, तभी वो साउंड प्रोड्यूस करता है। जब उसमें वाइब्रेशन कम हो जाती है, साउंड भी कम हो जाती है। अगर वो वाइब्रेट नहीं करता है, तो उसे साउंड भी नहीं निकलती है। तो साउंड निकलने के लिए वाइब्रेशन बहुत ज़रूरी है। दूसरी एग्जांपल हमने यहाँ पे ली है। आप एक क्या कहते हैं इसको, ज्योमेट्री बॉक्स या एक पेंसिल बॉक्स ले लीजिए। उस पेंसिल बॉक्स के ऊपर आप एक रबर बैंड लगा दीजिए। रबर बैंड जब आप उसके साथ लगाएंगे, तो रबर बैंड जो है वो बिल्कुल इस पेंसिल बॉक्स या ज्योमेट्री बॉक्स के साथ टच करेगा। तो उसको ज्योमेट्री बॉक्स से दूर रखने के लिए थोड़ा सा उसको हम यहाँ पे एक साइड से भी पेंसिल नीचे डालेंगे रबर बैंड के, और दूसरे साइड में भी इसके नीचे रबर पेंसिल लगाएंगे, ताकि रबर बैंड एक साइड से इस ज्योमेट्री बॉक्स से या पेंसिल बॉक्स से दूर रहे। फिर हम इस रबर बैंड को किसी भी जगह पे खींचेंगे, यहाँ पे खींचो, मिडल पे खींचो, साइड पे खींचो, इसको खींच के हम छोड़ देंगे। जब हम इसको खींच के छोड़ देंगे, तो हम देखेंगे कि ये रबर बैंड जो है, इसमें वाइब्रेशन हो जाती है, इसमें थरथराहट आ जाती है, और इस वाइब्रेशन की वजह से, थरथराहट की वजह से वहाँ पे एक भिन-भिनाती हुई आवाज़ निकलती है। जितनी इसमें वाइब्रेशन ज़्यादा है, उतनी आवाज़ ज़्यादा है। जितनी वाइब्रेशन कम होती जाएगी, उतनी वो आवाज़ धीमी होती जाएगी। जितनी वो वाइब्रेशन खत्म हो जाएगी, उतनी साउंड भी खत्म हो जाएगी। तो यहाँ से भी पता हमें चला कि जब कोई ऑब्जेक्ट वाइब्रेट करता है, तभी उससे आवाज़ निकलती है। जब उसमें वाइब्रेशन कम होती है, तो आवाज़ भी कम होती है। जब वाइब्रेशन ख़त्म हो जाती है, तो आवाज़ भी, साउंड भी ख़त्म हो जाती है। तो यहाँ पे लिखा है मैंने, टच द स्कूल बेल व्हेन नॉट इन यूज़, व्हाट डू यू फील? टच अगेन व्हेन इट प्रोड्यूसेस साउंड, कैन यू फील इट वाइब्रेटिंग? एक बार, दूसरी बार, टेक ए रबर बैंड, पुट इट अराउंड द लॉन्गर साइड ऑफ द पेंसिल बॉक्स, insert two pencils between the box and the stretched rubber. Now plug the rubber band. Do you feel? Do you hear any sound? Does the band vibrates? ये मैंने आपको समझाया कि स्कूल बेल के बारे में, रबर बैंड के बारे में। तो यहाँ से हमें ये, इन दो एग्जांपल से हमें ये पता चला कि कोई भी ऑब्जेक्ट तभी साउंड प्रोड्यूस करता है जब वो वाइब्रेट करता है, जब उसमें वाइब्रेशन आ जाती है। तो अब हमें सवाल यहाँ पे पैदा होता है, ये होता है कि ये वाइब्रेशन क्या होती है। जब कोई ऑब्जेक्ट टू एंड फ्रो, बैक एंड फोर्थ मोशन करेगा, आगे और पीछे, टू एंड फ्रो का मतलब आगे और पीछे, बैक एंड फोर्थ का मतलब आगे और पीछे, आगे और पीछे की तरफ जब ये मोशन करेगा, तो हम कहते हैं दिस इज कॉल्ड एज वाइब्रेशन। ये जो आगे और पीछे, आगे और पीछे, आगे और पीछे की जो ये मोशन है, इसको हम कहते हैं वाइब्रेशन। वाइब्रेशन टू एंड फ्रो और बैक एंड फोर्थ मोशन ऑफ एन ऑब्जेक्ट इज कॉल्ड एज वाइब्रेशन।
इसी तरह और एक एग्जांपल से हम समझाएंगे कि हमें ये वाइब्रेशन नज़र आती है या नहीं आती है। कहते हैं, अगर हमारे पास कोई स्टील पैन है, अगर हम उस स्टील पैन को किसी स्पून से, चमचे से मारेंगे तो एकदम उससे आवाज़ निकलती है। हम उसको टच करेंगे, हम देखेंगे जो ही उससे आवाज़ निकलती है तो उसमें वाइब्रेशंस आ जाती हैं। व्हेन वी स्ट्राइक ए स्टील पैन विद ए स्पून, pen and spoon and touch it, when we strike a steel pan with a spoon and touch it, it vibrates and produces sound. स्टील पेन को हमने स्पून से टच किया, इसमें वाइब्रेशन आ जाती है और ये साउंड प्रोड्यूस करती है। अब देखिए यहाँ पे मसला ये है, इफ वाटर इज प्लेस्ड इन द पैन, अगर इस पैन में हमने पानी रखा है, पेन, वाइब्रेशन कैन बी ऑब्जर्व्ड इन द वाटर सरफेस। अगर हमने इस पैन में पानी रखा है, ये पानी बिल्कुल सिटिल है, रुका हुआ है, अचानक हम इसको किसी चमचे से मारेंगे, एक तो आवाज़ निकलेगी, और अगर हम पानी को गौर से देखेंगे, पानी में भी हमें कुछ थरथराहट नज़र आएगी। पानी की जो ऊपर वाली सरफेस है उसमें हमें थरथराहट नज़र आएगी। ये पानी एक जगह से हमें दिखेगा कि एक साइड से चलता है दूसरी साइड की तरफ, एक साइड से चलता है दूसरी साइड की तरफ, ऊपर और नीचे, ऊपर और नीचे, यानी कि इन द फॉर्म ऑफ ए वेव, इन द फॉर्म ऑफ ए वेव। तो हम यहाँ पे ये कंक्लूड करेंगे कि साउंड जो है ये भी वेव की सूरत में चलती है। तो कंक्लूजन हमारा ये निकला यहाँ पे, we conclude that sound is produced when an object starts vibrating। तो आवाज़ तभी निकलती है जब एक ऑब्जेक्ट वाइब्रेट करता है। दिस वाज ऑल अबाउट हाउ साउंड इज प्रोड्यूस्ड बाय ए बॉडी। थैंक यू।